الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. نريد أن نمن على الأرض الذي ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. وقال أيضا إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، فتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية. صلوات. عزیزان محترم و بزرگان عزیز، دو آیه قرآنی اور ایک روایت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اور آپ نے اس کو سننے کا ثواب حاصل کیا. ایک گلی میں آپ نے دیکھا ہو لائٹ لگی ہوتی ہے، لیمپ لگے ہوتے ہیں، بچے شیطانی کیا کرتے ہیں، اس کو پتھر مار کے اس بلب کو توڑ دیتے ہیں. بعد میں جو ہے علاقے والوں نے شکایت کی کہ بھائی ہمارے دیا ہے، تو حکومت وقت کو درخواست کرنے کے بعد پھر دوبارہ لیمپ لگا دیا جاتا، دوبارہ جو ہے بچوں نے پھر پتھر مار کے توڑ دیا. بچوں کا کام یہ ہے. پھر دوبارہ جو ہے حکومت وقت سے شکایت کی گئی کہ بھائی وہاں کا لیمپ توڑ دیا گیا، تو دوبارہ جو ہے وہ حکومت وقت والوں نے لگا دیا. یہاں تک کہ 11 لیمپ بچوں نے توڑ ڈالے. اب جب 12ویں مرتبہ حکومت سے شکایت کی گئی کہ لیمپ توڑ دیا گیا، تو حکومت وقت کہے گی کہ پہلے لیمپ کی حفاظت کا انتظام کرو، تب لیمپ لگا کے دیں گے. تو اسی طریقے سے 11 امام تک شہید ہو گئے اور لوگوں نے ان کی حفاظت نہیں کی. اب غیبت میں امام کو رکھا گیا تاکہ امام کی جب تک حفاظت کا انتظام نہ ہو جائے 12ویں امام جو ظاہر نہیں ہوں گے. ایک درود بھیجے محمد. اسی طرح آغا مطہری ایک جملہ لکھا کرتے تھے کہ آپ نے دیکھا ہوگا جب ٹرین ٹنل میں جاتی ہے یا بس ٹنل کے اندر جاتی ہے، تو پہاڑ جو ہے اس کے نیچے سے گزر کر کے جو ہے ٹنل میں سے جب بس نکلا کرتی ہے یا ٹرین نکلا کرتی ہے، تو ٹنل میں جب گاڑی جاتی ہے چاہے بس ہو چاہے ٹرین ہو، تو ٹنل کے اندر اتنا اندھیرا ہو جاتا ہے کہ اندھیرے میں گھبراہٹ ہونے لگتی ہے. اتنی گھبراہٹ ہوتی ہے کہ سمجھتے ہیں بالکل رات ہی ہو گئی ہے، اتنی جو ہے اندھیرے کی کیفیت ہو جاتی ہے. اور جب ٹنل سے نکلتی تو ایک راحت سی محسوس ہوتی کہ ہاں اب جو ہے آزاد فضا میں آ گئے. بس اسی طریقے سے جب امام نہیں ہے تو سمجھ لیں ہم ٹنل کے اندر پھنسے ہوئے ہیں اور اندھیرے کے اندر ہی گھٹاؤں میں پھنسے. جیسے ہی جو ہے امام کا ظہور ہوگا، گویا کہ اس ٹنل سے نکل کے بالکل آزادی محسوس کریں گے اور اتنی راحت محسوس کریں گے جس طریقے سے ٹنل سے نکلنے کے بعد انسان راحت محسوس کیا کرتا ہے. یا اس کی مثال یہ ہے کہ آج کل بجلیاں بہت جا رہی ہیں،
बिजली जाने के नतीजे में देखे कितना अंधेरा हो जाता है, कितनी गर्मी हुआ करती, कितनी हब्स हो जाती, कितनी परेशानी हो जाया करती है। और जैसे ही बिजली आती है कैसे इंसान नूर से चमकता है, उसके नतीजे के अंदर खुशहाल हो जाएगा। इमाम आएंगे तो उसी तरीके से दुनिया जुल्म से भरी होगी, दुनिया जुल्म से भरने के बाद इमाम के आने के बाद इतनी नूरानी होगी कि हर तरफ नूरानियत ही नूरानियत, जन्नत का सा माहौल आपको नजर आएगा। एक दुरूद भेज दे मोहम्मद वाले। इन्ना अंजलना के सिलसिले में छठे इमाम इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जरा गैरों से ये पूछो तो सही कि जो हर साल शब कदर आया करती है, अल्लाह की तरफ से आसमान से पैगाम नाजिल होता, अम्र इलाही नाजिल हुआ करता, भेजने वाला अल्लाह, लाने वाले रूहुल कुद्स और जो है फरिश्ते, और पैगाम अल्लाह का पैगाम। अब उनसे पूछो तो सही कि जब हर साल शब कदर आती तो पैगाम अल्लाह का किस शख्सियत के ऊपर उतरा करता है। कोई कौम ऐसी नहीं कि उसके उसका जवाब दे सके, फकत जो है शिया कौम वो है जो खुले दिलों से कह सकते हैं कि हमारे इमाम जिंदा है और उन्हीं के ऊपर जो शब कदर जो है अल्लाह का अम्र नाजिल हुआ करता है। एक दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए जो है ये एक ऐसी चीज है कि जो दुश्मनान इस्लाम या दूसरे गैर इस सवाल का जवाब अभी तक पेश नहीं कर सके कि अम्र इलाही हर साल शब कदर जो होती है किसके ऊपर जो है अम्र इलाही नाजिल हुआ करता है, वो ये तो नहीं कर सकते बादशाहों पर नाजिल हुआ करता है। बादशाहों के अमल को खुद देख चुके कि उनके अंदर वो सलाहियत ही नहीं है कि बादशाहों के ऊपर अम्र इलाही नाजिल हो सके, बस इसलिए वो हैरान और परेशान है कि हम करें तो क्या करें और शियों का जवाब दें तो क्या दें। इसीलिए जो है एक जो है इन्नमा वलीयकुम अल्लाह व रसूलुह वल्लदीन आमनू अल्लदीन युकीमून अस्सलात व युतून अज़्ज़कात व हुम राकिऊन। ये आयत विलायत है जिसमें यह कहा गया कि तुम्हारा वली अल्लाह है और उसका रसूल है और वो साहिबान ईमान है कि जो नमाज पढ़ते हैं और हालत रुकू में ज़कात दिया करते हैं। ये जो है कुरान की आयत का तर्जुमा था। ये जो दुश्मनान अहले बैत कह रहे हैं कि अल्लाह के अलावा किसी को वली ना कहो, किसी को वली कहना बेदत है, शिर्क है, गुनाह कबीरा है, वाजिबुल कत्ल है, तो ये जो उनका इस्तदलाल है और कहते हैं बगैर कुरान की आयत को देखे भी बोल रहे हैं जबकि उनका खुद का मौला और उनका खुद का वली अल्लाह खुद कुरान में ये फरमा रहा है इन्नमा वलीयकुम अल्लाह व रसूलहू वल्लदीन आमनू अल्लदीन युकीमून अस्सलात व हुम राकिऊन। कहते हैं वो युतून अज़्ज़कात व हुम राकिऊन। ये जो है खुद कुरान में इरशाद फरमाया। उसकी मिसाल ऐसी है कि हमारे एक बहुत बड़े आलिम जिनका नाम अजहर हसन जैदी साहब थे, एक जलसा आया करते थे, तो वहां पर अहले सुन्नत के एक बहुत बड़े आलिम अताउल्लाह शाह बुखारी भी आए, छिड़ा मुशाजरात साहबा के साहबा में आपस में इख्तलाफात थे या नहीं थे। चुनांचे इख्तलाफात के सिलसिले में उन्होंने आके कहा शहजादी फातिमा का किसी से कोई झगड़ा नहीं, फदक का बाग जो है उसके सिलसिले में गलत किस्म की रवायत जो लोगों ने मशहूर कर दी और खामा खामा जो है शहजादी के खिलाफ इल्जाम लगाया कि उनका हक बाग में फदक से गश्त करे, आकर कही और कहने के बाद चले गया। तो अल्लाह शाह बुखारी अल सुन्नत के बहुत बड़े आलिम थे और बहुत जबरदस्त मुकर्रर थे कि लोग जो है शाम ईशा की नमाज के बाद से लेकर फजर तक उनकी तकरीरें सुना करते थे, इतने मुकर्रर मशहूर थे। जब उन्होंने जो है आकर के पेश करे कि हमारे शहजादी का किसी साहबा से इख्तलाफ नहीं था, तब के सही बुखारी की रवायत के अंदर मौजूद है कि मातत हिया वही गाज़िब अलैहिमा, शहजादी इस दुनिया से जाते जाते मर गई, ना होकर के इस दुनिया से गई। ये है खुद सही बुखारी की रवायत। चुनांचे अजहर हसन जैदी साहब की बारी आई और आने के बाद मेंबर पर जाकर के कहते हैं कि मैं समझ में नहीं आता कि किसकी बात मानूं, इसलिए कि अताउल्लाह शाह बुखारी कहते हैं
कि शहजादी फातिमा का किसी सहाबा से कोई इख्तलाफ नहीं था और फदक के सिलसिले में कोई जो है झगड़ा नहीं था और जो है ये बात कहते हैं कि ये सारी बनाई हुई रिवायत है। तो फिर जो है ऐसी सही बुखारी के अंदर जो है पेश किया गया कि वहां पर खुद कहा गया शहजादी जाते जाते इस दुनिया से चली गई और इन दोनों के ऊपर गजबनाक होकर गए। तो पता नहीं चल रहा है मैं किस बात किसकी बात पर यकीन करूं, अताउल्लाह शाह बुखारी की बात को यकीन करूं या फिर जो है सही बुखारी की बात को यकीन करूं, इस बुखारी को मानूं या उस बुखारी को मानूं, किस बुखारी को मानूं। जिस तरह इन दोनों के दरमियान ये बात थी तो आज जो दुश्मनान अहले बैत कह रहे हैं कि जो है अल्लाह के अलावा किसी को वली नहीं कहो, तो हम जो है कहते हैं कि अल्लाह के अलावा वली ना को, खुद तुम्हारा अपना वली जिसको तुम अल्लाह मानते हो, अल्लाह खुद कुरान में इरशाद फरमा रहा है انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا والذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون। अल्लाह खुद कह रहा है कि जो है तुम्हारा वली एक नहीं दो नहीं तीन तीन तुम्हारे वली हैं। अल्लाह तुम्हारा वली है, ورسوله और उसका रसूल तुम्हारा वली है, والذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون और तुम्हारा वली वो है जो नमाज कायम करता है जकात देता है हालत रुकू में जकात दिया करता है। अब तारीख में जाकर मालूम कर लीजिए कि किसने हालत रुकू, जिसने हालत रुकू में ज़कात दिया उसके नतीजे आए कुरानी नाज़िल है और वो अली की ज़ात है, अली अली का नारा नजर आएगा हर तरफ। चुनांचे पे विलायत ऐसी चीज है और चूंकि इमाम की विलादत गुजरी, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी मौला अली की खिदमत पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद एक मरतबा चंद खाके मौला की खिदमत में पेश की। जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी बहुत जिन्होंने रसूलुल्लाह से लेकर इमाम बाकर अलैहिस्सलाम तक जिंदगी गुजारी और आखिर उम्र में नाबीना हो गए थे, लेकिन रसूलुल्लाह ने अपना सलाम इमाम बाकर अलैहिस्सलाम तक जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी के जरिए पहुंचाया। बहुत अजीम हस्ती थी, चुनांचे बुजुर्ग हस्ती होने के नाते जब मस्जिद नबवी में दाखिल हुए तो मौला की हुकूमत का जमाना था, मौला मस्जिद में नमाज पढ़ाया करते थे। अब वो जो उसूल था कि जो पहले आएगा वो आगे के सफों में बैठ जाएगा, लेकिन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कुछ देर से पहुंचे और देर से पहुंचने के नतीजे के अंदर जो है उनको कोई जगह नहीं थी, लेकिन बुजुर्ग साहबी होने के नतीजे सबने उनको जगह दी। चुनांचे आगे बढ़ते चले गए और मौला अली के पास आगे की सफों में चले। मौला के पास जाकर के कहते हैं मौला कल मैंने ख्वाब देखा है, बहुत अजीब और गरीब ख्वाब देखा, मेरे समझ में नहीं आता कि इस ख्वाब का मतलब क्या है, इसलिए कि मैंने ख्वाब में देखा कि आसमान से एक बहुत खूबसूरत सफेद रंग का इंतहाई शफाफ और इंतहाई कीमती कपड़ा लटक रहा है और निदाए गैबी आ रही कि जिसको जितना कपड़ा चाहिए वो ले जाए, लेकिन मैं देखता हूं कि लोग दौड़े दौड़े आते तो हैं लेकिन आने के बाद उस कपड़े को पूरा नहीं ले जाते बल्कि थोड़ा सा रुमाल का टुकड़ा या थोड़ा सा टुकड़ा काट करके ले जाते। मैं सोचता हूं कि इनकी अकलों को क्या हो गया, कपड़ा इतना कीमती इतना नफीस कपड़ा, जबकि उस जमाने में वो मशीनों से कपड़ा नहीं बनता था, हाथ से बनाया था, बहुत कीमती कपड़ा हुआ था, सोने से भी ज्यादा कीमती हुआ करता। मैं सोचता था कि इनकी अकलों को क्या हो गया कि इतना ऐलान आम है कि जितना कपड़ा चाहिए ले जाओ, लोग कोई जो है पूरा कपड़ा ले जाने को तैयार नहीं, बिल्कुल छोटा सा रुमाल के टुकड़े के बराबर काटते हैं ले जाते हैं। फिर जो है मंजर बदला, मैंने देखा कि दो पिंजरे हैं, उन दो पिंजरों से बड़ी खूबसूरत चिड़ियों और परिंदों के चहचहाने की आवाज आ रही और बहुत खूबसूरत दिलकश आवाज थी। मैं उस आवाज के पीछे जाता हूं और पिंजरों के करीब पहुंचता हूं तो अजीब मंजर देखता हूं, पिंजरे जिनमें से जो है बेहतरीन दिलकश परिंदों के चहचहाने की आवाज और खूबसूरत आवाजें आ रही थी। जब करीब पहुंचा तो देखा पिंजरे बिल्कुल परिंदों से खाली है और जो है मैं हैरान हूं परेशान होकर के देख रहा था कि परिंदे मौजूद नहीं पिंजरे में, उसके बावजूद ये चिड़ियों के चहचहाने और मुख्तलिफ परिंदों की दिलकश आवाजें कहां से आ रही है। इतनी देर में मंजर बदला, मैंने देखा कि एक हौज है इंतहाई खूबसूरत हौज है जो सफेद संगमरमर से बना हुआ और बड़ा दूर से देखने में दिलकश
और खूबसूरत महसूस हो रहा है। इंतहाई सफेद, इंतहाई चमकता हुआ संगमरमर उससे हौज बना हुआ। जब जाकर के करीब देखा तो देखा कि वह हौज पानी से खाली है, जबकि हौज को बनाया था पानी के लिए। मैं हैरान और परेशान था कि इतना खूबसूरत हौज बनाएगा लेकिन उसके अंदर पानी ही नहीं है। वो पानी जिसके लिए हौज बनाया था, उस मकसद के लिए जिसके लिए हौज को बनाया था, वो पानी ही नहीं जिससे इस्तफादा किया जाए, और जो है हौज ऐसे ही खाली पड़ा हुआ। तो मैं हैरान और परेशान था। मैंने देखा कि मंजर बदला, और मंजर बदलने के बाद दो गाय को देखा। एक बड़ी तगड़ी और बड़ी पहलवान गाय थी, इतनी ताकतवर गाय कि उसके थनों से दूध रस रहा था, थनों में दूध भरा हुआ था, दूध रसता जा रहा था। और उसके बाद उसकी सेहत इतनी थी कि जिसके नतीजे के अंदर वो दूध निकलता जा रहा था, कोई उसका दूध निकालने वाला नहीं था। लेकिन उसके मुकाबले में एक बहुत कमजोर गाय थी जिसमें ना तो जान थी, बीमार, कमजोर, नहीं, और उसके थनों में दूध सूख चुका था। लेकिन उसके बावजूद लोग आते हैं, और आने के बाद मैंने देखा कि उस तगड़ी गाय के पास कोई नहीं जा रहा, बल्कि जो सब आते हैं और आने के बाद इसी सूखी हुई गाय के पास जिसके थनों में दूध सूख चुका, उसी से निकाल निकाल करके दूध निकालने की कोशिश कर रहे, निचोड़ते निचोड़ते लेकिन कोई दूध नहीं निकल, एक आध कतरा बड़ी मुश्किल से निकलता। लेकिन लोग हैं कि जो है उसी मरियल गाय से जो दूध निकालने की कोशिश कर रहे हैं। मैं हैरान परेशान था कि इन लोगों की अकलों को क्या हो गया, इतनी बेहतरीन गाय वहां खड़ी हुई जिसके थनों से जो है दूध रस रहा, दूध निकल रहा है, लेकिन फिर भी उस थनों से दूध निकालने की कोशिश नहीं कर रहे, उस सूखी हुई मरियल गाय से दूध निकाल रहे हैं। मैं हैरान था, हैरान और परेशान था कि मंजर बदला। मैंने देखा कि एक इंतहाई ताकतवर और पहलवान आदमी है और एक इंतहाई मरीज और बीमार आदमी है। बीमार आदमी उठ उठ करके सेहतमंद ताकतवर आदमी के पास जा रहा, जबकि असल कानून ये कि बीमार आदमी के पास सेहतमंद आदमी आयादत करने के लिए जाता, उसकी तबीयत पूछने के लिए जाता, उसकी बीमारी को पूछने के लिए जाता। लेकिन मैंने देखा कि उल्टा चक्कर ये था कि सेहतमंद आदमी के पास वो मरीज उठ उठ के जा रहा, बीमार आदमी उठ उठ के जा रहा। मैं हैरान और परेशान था कि क्या हो गया, उल्टी गंगा बह रही, कि क्या चक्कर है कि जो है मरीज आदमी उठ उठ करके जो है वो सेहतमंद और पहलवान आदमी के पास जा रहा। मेरी समझ में नहीं आया, मंजर बदला। मैंने देखा कि कुछ हैवानात हैं कि जो अपने एक मुंह के बजाय दो दो मुंह रखते हैं, बकरियां हैं और हैवानात हैं कि जो एक मुंह नहीं बल्कि दो दो मुंह रखते हैं, और दो दो मुंह से मुसलसल खाए चले जाते हैं लेकिन उनका पेट के भरने नहीं पाता है। हैरान था कि कैसे जो है हैवानात है कि उनका पेट ही नहीं भरने पा रहा। मंजर बदला, मैंने देखा कि दो हौज हैं, एक सोने का एक चांदी का, उसके दरमियान एक आदमी खड़ा हुआ और मुसलसल बाल्टी नुमा चीज लेकर चांदी के हौज से निकाल करके सोने के हौज में पानी डालता जा रहा है, लेकिन इतनी तेजी के गोली से ज्यादा रफ्तार है, लेकिन उसके बावजूद जो है पानी डालता जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद जो है चांदी के बर्तन में ना पानी कम होने पा रहा, ना सोने का जो है सोने का हौज भरने पा रहा, फिर भी जो है इतनी तेजी से भर भर के निकाला जा रहा है। जब मौला की खिदमत में जाबर इब्न अब्दुल्ला अंसारी ने ये ख्वाब पेश किया तो मौला ने कहा, ए जाबिर तुमने ये ख्वाब नहीं देखा बल्कि आखिरी जमाने की अलामतों को देखा, अगर ये अलामतें पेश हो जाए तो समझ लो कि तैयार होकर बैठना, मेरे बेटे कायम का जहूर होने वाला है, और उसकी तैयारी करके बैठना। कहा मौला मैं समझा नहीं, आप जरा मुझे समझाइए। कहा कि देखो कि वो आसमान से जो कपड़ा लटक रहा था, वो कपड़ा जो इंतहाई नफीस और खूबसूरत दर हकीकत इस्लाम की नूरानियत थी जो लटक रही थी, और खुले आम ऐलान था कि जिसको जितना इस्लाम ले जाना ले जाओ। सब लोग इस्लाम की नूरानियत को देख के करीब तो आते थे, लेकिन उसके बावजूद एक छोटा सा टुकड़ा काट के ले जाता, पूरा इस्लाम लेने की कोई कोशिश नहीं करता था, इसलिए कि हर एक को अपने मतलब का इस्लाम चाहिए। जो उसके फायदे का इस्लाम है लेने को तैयार है, लेकिन जो बात उनके नुकसान में जा रही वो लेने को तैयार नहीं है, पूरा इस्लाम को अमल करने को तैयार नहीं है।
हर आदमी अपने फायदे का इस्लाम लेना चाहता, अपने मतलब की बात इस्लाम से निकालना चाहता, चुनांचे जो है पूरा इस्लाम उस पर अमल करने को। आखिरी जमाने के निशानियों में से एक ये कि जमाना ऐसा आ जाएगा हर आदमी इस्लाम से अपने फायदे की बात ढूंढेगा, पूरे इस्लाम पर अमल करने की कोशिश नहीं करेगा। और वो जो तुमने देखा कि दो पिंजरे हैं जिसमें परिंदों के चहचहाने की, परिंदों के जो है मुख्तलिफ किस्म की आवाजें, दिलकश किस्म की आवाजें आ रही थी, जब जो है मैंने करीब जाके देखा तो पिंजरे खाली थे। एक दुरूद भेजे मोहम्मद और आले मोहम्मद। आखिरी जमाने की निशानियों में से एक ये होगा कि दो पिंजरे इसमें से दो मुख्तलिफ आवाजें आ रही होंगी। आखिरी जमाने में हर आदमी ये इद्दा करेगा कि हम बहुत अमानतदार हैं, हम बहुत वफादार हैं, और बड़ी खूबसूरत खूबसूरत आवाजें निकाल करके अपनी अमानत को और अपनी वफादारी को साबित करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जब इंसान उनके करीब जाएगा तो पता चलेगा ना उनमें कोई अमानतदारी की हिसाब किताब है, ना कोई जो वफादारी की बात है उनमें, ना अमानतदारी ना वफादारी, कुछ भी जो इसके अंदर नजर नहीं आएगा। आखिरी जमाने में ऐसी निशानियां पेश आ जाएंगी। और फिर जो तुमने देखा कि जो है हौज बना हुआ बहुत खूबसूरत हौज, और इसी हौज पर हम बाद में तस्करा करेंगे क्योंकि उससे जो है हमने बाद में एक सिलसिला मिलाना है, इसको अभी हौज को छोड़ देते हैं, बाद वाले सिलसिले को आज करते हैं। दो गाय है, ये दो गाय आपस में, एक बहुत मोटी ताजी और बड़ी पहलवान गाय है, दूसरी जो सूखी हुई गाय है। लोग जो है वो मोटी ताजी पहलवान गाय जिसके धनों में दूध भरा निकालने की कोशिश नहीं कर, बल्कि मरियल से दूध निकालने की कोशिश कर। ये आखिरी जमाने में हुकूमतों की हालत हो जाएगी। हुकूमत सारा बोझ गरीब आवाम पर डाल देगी, और जो सरमायादार मोटे मोटे लोग होंगे उस पर हुकूमत हाथ नहीं डालेगी, हमारी हुकूमत खतरे में पड़ जाएगी। इसलिए जो है ये जो कमजोर सी गाय थी वो गरीब आवाम थे, जितना हो सकेगा हुकूमत इन्हीं पर टैक्स पर टैक्स, टैक्स पर टैक्स, टैक्स पर टैक्स डालती है, सारा बोझ उन पर। हालांकि उनके पास देने की सलाहियत नहीं होगी, बड़ी मुश्किल से निकाल रहे होगे, फिर भी टैक्स उन्हीं के ऊपर आता रहे। वो जो सरमायादार बड़े बड़े चौधरी लोग हैं, बड़े मोटे मोटे लोग हैं, उनके ऊपर कोई हाथ डालने की कोशिश नहीं करेगा। और फिर पांचवा मंजर देखा कि दो गाय, दो जो है मुख्तलिफ किस्म के हैवानात है, जो जिनके मुंह जो है दो मुंह है, और दो दो मुंह से मुसलसल खाते जा रहे हैं, बड़ी तेजी से खाते जा रहे हैं, लेकिन उनका पेट है कि भरने ही नहीं पाता। ये आखिरी जमाने की यह हालत होगी कि हर आदमी हलाल और हराम की तमीज छोड़ देगा, हराम से भी खाएगा, हलाल से भी खाएगा, दोनों से खाएगा, इतना खाएगा इतना खाएगा, लेकिन उनका पेट है कि भरने ही नहीं पाएगा। हलाल हराम की तमीज छोड़ देगा, इतना जो है हराम हलाल छोड़ देगा कि जिसके नतीजे के अंदर किसी तमीज को देखे बगैर हलाल हराम दोनों से। ये आखिरी जमाने की निशानी। और वो जो आपने देखा कि दो हौज, एक चांदी का एक सोने का, दरमियान में आदमी बाल्टी के जरिए से, बाल्टी नुमा बर्तन के जरिए से पानी निकाल निकाल कर चांदी के बर्तन से सोने के, चांदी के, चांदी के हौज से सोने के हौज में डालता जा रहा है, पानी जो है न चांदी का खत्म हो रहा है न सोने का भरने पा रहा है। वो जो है दर हकीकत चांदी का हौज वो दर हकीकत दुनिया होगी, और सोने का हौज आखिरत होगी। दरमियान में मलकुल मौत खड़ा हुआ है, और बाल्टी वो उसके अंदर जो है मुसलसल पानी निकल रहा है। उस जमाने इशारा इस बात की तरफ कि आखिरी जमाने में इंतहाई ज्यादा मौतें वाकई होंगी, और मलकुल मौत दरमियान में मुसलसल दुनिया से उठा उठा करके लोग आखिरत की तरफ ले जा रहा होगा, लेकिन इतनी कसरत से मौत वाकई होगी, इतनी कसरत से मौत वाकई होगी आखिरी जमाने में कि जिसके नतीजे के अंदर जो है एक परिंदा कई घंटों उड़ता रहेगा, लेकिन उसके बावजूद जमीन उसको नीचे नजर नहीं, लाशें पर लाशें अटे पड़े हो। और आखिरी जमाने के अंदर जो जंग छिड़ेगी, जंग अजीम, उसके नतीजे के अंदर एक तिहाई आबादी तो जंग अजीम में खत्म हो जाएगा, अलबत्ता ये ज्यादातर यूरोप के इलाके में जो है खात्मा ज्यादा होगा। और फिर
एक तहाई और आबादी जो है भूख मरे और बीमारी की वजह से ताउन की बीमारी फैलेगी और उसके नतीजे में ये बीमारी के नतीजे एक तहाई आबादी और खत्म हो जाएगी, यानी दो तिहाई आबादी पूरी दुनिया की खत्म हो जाएगी, दुनिया की यानी अरबों अरबों लोग जो है खत्म हो जाएंगे, लेकिन फिर भी दुनिया इतनी वसी हो गई होगी कि दुनिया में फिर भी लोग भरे भरे नजर आएंगे, इतनी वसी दुनिया हो गई होगी। चुनांचे ए जाबिर तुमने जो है ये ख्वाब नहीं देखा बल्कि आखिरी जमाने की निशानियां देखी, जब ये निशानियां देख लो तो हमारे बेटे अलकायम के जुहूर के लिए मुंतजर होकर के बैठा था। और आखिरी निशानी जो हमें बताना थी और वो जो है रह गई वो ये थे कि जो है दूर से एक हौज देखा, बहुत चमकदार और सफेद और बड़ा संग मरमर का चमकता हुआ हौज था, आगे जाकर के देखा तो उसके अंदर पानी ही नहीं था। वो आखिरी जमाने के उलमा की हालत हो जाएगी कि देखने में बड़े खूबसूरत बेहतरीन लिबास अमा कबा अमामा देखने में बड़े शानदार नजर आए, लेकिन जब करीब जाकर के देखेंगे तो ना उनमें इल्म नाम की चीज नजर आएगी ना तकवा नाम की कोई चीज नजर आएगी, वो आखिरी जमाने का। और फिर जो है मासूम ने इसकी तशरीह की है कि इसकी तशरीह जो है ज्यादातर जो है गैर शिया उलमा मुराद है, गैर शिया उलमा में ज्यादातर ऐसा हो जाएगा, इल्म तक़वा नाम की कोई चीज नहीं होगी। लेकिन हमारे उलमा में से जब आपके सामने बात आती है तो आगा खुमैनी अलैह रहमा उन्होंने जब 79 में इंकलाब बरपा किया, इंकलाब इस्लामी ईरान, और शाह ईरान को तेहरान से भगाया, तो उसके नतीजे के अंदर जो इंकलाब आया तो उस वक्त जो मर्जियत की ताकत दुश्मनों के सामने आई और उसके बाद से उन्होंने ये फैसला किया कि अब शिया नौजवानों में कोई ऐसा जज्बा बाकी ना रहे कि वो मर्जियत के पीछे चलकर मर्जियत की ताकत बन जाए, चुनांचे वो हाथ पर हाथ देकर के नहीं बैठे रहेंगे बल्कि वो मर्जियत की ताकत को भी तोड़ेंगे और शियत की ताकत को भी तोड़ेंगे ताकि शियत और मर्जियत के अंदर जुदाई डाल दी जाए। ये जो है सबसे बड़ी साजिश का रुख आजकल भी है, और खासतौर पर जब उन्होंने देखा कि दूसरा ऐसा वाकया जब उन्होंने दोबारा मर्जियत से और उनको मुंह की खाना पड़ी, उनको जो है फिन्ना करके कहना पड़ा कि हम जो है ये आवाज सिस्तानी के मुकाबले में कुछ भी नहीं कर सके। चुनांचे जो है आपने सुन रखा होगा कि इराक का मसला इतना उलझ गया था, इतना ज्यादा उलझ गया था कि ना अमेरिका कुछ कर पा रहा था, ना बर्तानिया कुछ कर पा रहा था, ना यूरोप, और फिर ना जैश मेहदी कुछ कर पा रहा था, और ना जो अंदरूनी कोई ताकतें कुछ हल कर पा रही थी। जब इतना उलझ गया कि गुत्थम गुत्था हो गया और किसी से मसला हल ही नहीं हो रहा था, तो एक मरतबा आगा सिस्तानी लंदन में अपने हार्ट और दिल का ऑपरेशन करवाने के लिए गए हुए थे, उनके दो छोटे छोटे ऑपरेशन हो चुके थे, और जब उनको इत्तला दी गई कि हालात इराक के इतने खराब हो गए कि किसी से हल ही नहीं हो पा रहे, तो इत्तला मिलते ही एक मरतबा उन्होंने सामान्य सफर बांधा कि मैं अपने वतन को बचाऊंगा चाहे मेरी जान चली जाए, कोई बात नहीं। डॉक्टरों ने कहा आपको एक और ऑपरेशन बहुत जरूरी ऑपरेशन, अगर नहीं आपने करवाया तो उसके नतीजे आपकी जान का खतरा, आपकी जिंदगी खतरे में, कहा मेरी जान चली जाए कोई बात नहीं, मेरी कौम को इस वक्त मेरी जरूरत है। ये देखे मर्द मुजाहिद, एक बूढ़ा सिपाही, एक जो है मर्जे वक्त अपनी जान पर खेल कर कौम को बचा रहा है। चुनांचे अपनी जान पर खेल कर आते, और बीबीसी ने बाकायदा फिल्म रिपोर्ट की, जब आगा सिस्तानी लंदन पहुंचे तो वो खुद भी हैरान हो गए कि जब आगा सिस्तानी ने कहा कि मैं वहां लंदन में किसी होटल की कोई कमी नहीं है, हर किस्म के होटल दस्तियाब है, आगा सिस्तानी ने कहा मैं इन होटलों में नहीं रुकूंगा, एक गरीब मोमिन के घर पर जाकर रुके और वहां पर भी जो फर्नीचर सेटिंग की थी फर्नीचर को भी उठवा दिया और कहा कि एक चटाई खाली रखो, इस चटाई के ऊपर मैं बैठूंगा, उसी के ऊपर जो सोऊंगा उसी के ऊपर जो रहे, और फिर वहीं से जो हॉस्पिटल में दाखिल हुए और अपना इलाज करते रहे, और जैसे ही हॉस्पिटल से निकल कर आए उसी जो है घर पर, गरीब मोमिन के घर पर आए और वहीं से जो है एक छोटा सा सूट के बांध करके वहां से कुवैत गए, कुवैत से जो है ऐलान किया कि मैं जो है, अच्छा अब जो है आगा सिस्तानी जब चल रहे हैं
तो उस वक्त ऐलान किया कि मैं जो है आ रहा हूं और पहले बसरा उतरूंगा और बसरा से जो है नजफ अशरफ जा रहा हूं और किसी से कुछ नहीं कहा। यह बड़ा कमाल है, ये देखिए मर्जे की सियासत, देखे किसी से कुछ नहीं कहा। और जुमला था सिस्तानी का, वो जुमला बड़ा कीमती, मन शा लहक वमन लम यल्तखे वमन शा लम यल्तखे, यानी जो चाहता है मैं अकेला जो है निकल रहा हूं, जो चाहता है मेरे साथ मेरे काफिले के साथ मुलहक हो जाए, और जो नहीं चाहता है तो मैं ये भी नहीं कहूंगा कि मेरे साथ जाए। यानी ऐसा जुमला का कोई फतवा नहीं, कोई हुक्म नहीं, कोई गुजारिश नहीं, कोई दरख्वास्त नहीं, कोई तहरीर नहीं, कोई खिताब नहीं, कुछ नहीं। कहा कि जो है मैं अकेला जा रहा हूं काफिले में, जो चाहे मेरे साथ मुलहक हो जाए, और जो नहीं चाहता नहीं, कोई बात नहीं, मैं जो है उसको बुलाता भी नहीं हूं। इस अंदाज में चले, जैसे ही कुवैत से बसरा पहुंचे और बसरा से जब नजफ अशरफ की तरफ आए तो पहले से कौम को पैगाम दे दिया कि मैं बसरा उतरूंगा, बसरा से जो नजफ अशरफ आऊंगा। चुनांचे बसरा से नजफ अशरफ की तरफ आए। अब जो बसरा से नजफ अशरफ की तरफ आ रहे थे तो इतना मजमा जमा हो गया, सारा इराक उमंड करके आ गया सिस्तान। उसके बाद जब नजफ अशरफ में दाखिल हुए तो असल पैर रखने की जगह नहीं थी, पूरा नजफ अशरफ भर गया है। और जो है आज सिस्तानी अपने घर में दाखिल हुए, घर में जो दाखिल हुए तो कोई खिताब नहीं, कोई गुजारिश नहीं, कोई बयानिया नहीं, कोई इतलाइया नहीं। पहुंचते ही सारे मसले खुद ब खुद हल हो गए। आप सोचिए मर्जे का कदम कितना बबरकत है कि इतने भयानक मसाइल कि वो सुपर ताकतों से हर एक से हल नहीं हो रहे, किसी से कोई हल नहीं हो रहा, मर्जे के कदम की मुबारक के नतीजे सारे मसाइल इराक के हल हो गए। ये था आगा सिस्तानी की मर्जियत और हमारी मरकजियत का कमाल है। उसके नतीजे में शेक्सपियर ने एक नज्म लिखी है सीजर के बारे में। सीजर जो है वो यूरोप का माना हुआ पहलवान था, कि जो बहुत ही ऐसा आदमी था कि जहां जाता था फुतुहात करके आता था। तो शेक्सपियर ने उसको बढ़ाने के लिए एक बात लिखी, शेक्सपियर के आसिस्तानी के मुकाबले की अहमियत नहीं, लेकिन बारह गरबी जो है ताकत का एक जुमला है वो पेश करना चाहता। चुनांचे सीजर के बारे में शेक्सपियर ने लिखा कि वो सीजर की खसूसियत ये थी कि जिस जगह पर भी वो जाता था देखता था और वो जगह खुद ही फतह हो जाती थी, कुछ करने वरने की जरूरत नहीं। ये जो सीजर की खसूसियत शेक्सपियर लिख रहा था, हमें नहीं पता वो था या नहीं था, लेकिन हमारे मर्जे आगा खुमैनी के लिए भी यही वाक्य हुआ और आगा सिस्तानी के लिए। खाली हमारा मर्जे कदम रखता है और उसके नतीजे बड़े से बड़े मसले जो दुनिया हल नहीं कर सके, आगा सिस्तानी के कदम मुबारक के नतीजे इतने बड़े बड़े मसाइल हल होकर कर गए। और फिर ये एक दफा नहीं बल्कि जो है एक दफा एक साहब नकल कर रहे थे कि कूफिया नान का बयान था आगा सिस्तानी के बारे में, सिर्फ जो है आगा सिस्तानी में, आगा खुमैनी के बारे में भी इसी तरीके, अरे सारे महाराजे के बारे में इसी तरीके, क्योंकि अभी फिलहाल आगा सिस्तानी के दौर आगा खामनाई के दौर चल रहा है, इसलिए जो आगा खुमैनी और आगा खामनाई का बयान आ रहा और जो है आगा सिस्तानी का बयान आ रहा। चुनांचे कूफी अन्नान कहता है कि मैंने जब आगा सिस्तानी से मुलाकात की तो मैं हैरान और परेशान था, और मैं हैरान कि कैसा अजीब और गरीब आदमी और कैसे अपनी पूरी मिल्लत पर कंट्रोल कर रहा है, ना इनके पास कोई फौज है, ना कोई पैसा है, ना कोई तंजीम है, ना कोई इदारा है, कुछ भी नहीं है। खाली बेचारे एक कमरे में बैठा हुआ कुरान पढ़ते रहते हैं, इबादत करते हैं और जो है दर्स पढ़ाते हैं, कुछ भी नहीं, दो चार आदमी खाली दर्स पढ़ने वाले होते हैं, फिर भी जो पूरी कौम कैसे कंट्रोल में आ रही है हमारी समझ में नहीं आ रही। और फिर ऐसी कौम कंट्रोल में कि एक इशारा करते पूरी कौम खड़ी हो जाती, और एक इशारा करते पूरी कौम बैठ जाती है, और एक दफा नहीं दो दफा करके आगा सिस्तानी ने बताया। और फिर जो है वो कहते हैं कूफी अन्नान ने कहा, जो यूएनए का जो प्रेसिडेंट था उसने कहा
कि मेरी समझ में नहीं आता कि कौन सी ताकत से जो है सिस्तानी कंट्रोल कर रहे। मैंने बहुत बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट, बड़े बड़े वजीर खारजा को देखा, इतनी ताकतवर शख्सियतों को देखा, लेकिन उसके बावजूद सिस्तानी जैसा कोई आदमी नहीं देखा। इसलिए कि मैंने देखा मकबूल तरीन जो रहनुमा भी हुआ करते अपनी कौम को जोश दिलाकर खड़ा तो कर देते, लेकिन खड़ा करने के बाद वो खुद भी बिठाना जाए तो बैठ नहीं सकते। लेकिन सिस्तानी के एक इशारा करते पूरी कौम खड़ी होती, एक इशारा करते बैठ जाती। ये पता नहीं कैसी कौम है कि एक आवाज सिस्तानी के इशारे से वो खड़ी होते, आवाज सिस्तानी के इशारे से खड़ी बैठ जाते। ये ऐसा रहबत तो मैंने आज तक नहीं देखा, और क्यों ना हो। जब जो है पीबीसी वालों ने दिखाया कि चटाई के ऊपर बैठे हुए, और बैठने के बाद उनकी गजा जो है क्या थी, खाली पनीर और रोटी, जो सादा गजा नजफ अशरफ में खाते वही गजा जो है वहां लंदन में भी जाकर खा रहे, कोई चीज। तो उनकी जबान से निकला कि आजकल के जमाने में क्या हो सकता है कि इतना सादा आदमी, इतना बड़ा आदमी, इतना सादा आदमी हो, क्या ये सब मुमकिन है? यानी इमाम का किरदार याद आ गया कि वाकई इतना बड़ा आदमी और इतना सादा हो, ये कैसे हो सकता है? चुनांचे यूरोप में एक आदमी को जब पता चला कि आगा सिस्तानी किराए के मकान में रहते, और वाकई अभी भी किराए के मकान में रहते, तो उसको बड़ा ताज्जुब हुआ कि हमारे मर्जे जो है वो किराए के मकान में रहे। तो एक मरतबा वहां से यूरोप से फ्लाई करके जो है नजफ अशरफ आया। आने के बाद सिस्तानी पेश किया, कहा कि आप जो है ये ना खुम्स है, ना ज़कात है, ना वुजूहात शरई है, कुछ भी नहीं, ये सिर्फ आपके लिए हदीया, आप इससे जो है अपना मकान खरीद करके रहे। और सिस्तानी का मुझे इसकी जरूरत ही नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे किराए के मकान बहुत अच्छा चल रहा है, मैं इस पैसे को कबूल नहीं कर सकता हूं। कहा लेकिन मैं तो आपके लिए लाया हूं। कहा मुझे जरूरत ही नहीं, जो है वो मेरी जरूरत से ज्यादा है, मुझे इसकी जरूरत ही नहीं। कहा अच्छा, तो फिर जो है आप ऐसा करें कि आप अपने बेटे के लिए मकान खरीद लें। सिस्तानी ने कहा हाँ ये बात सही है कि किसी दूसरे के लिए मकान खरीद, लेकिन ये बात सही तो है, लेकिन चूंकि मेरे बेटे की निस्बत मेरी तरफ है, इसलिए मैं इसकी भी इजाजत नहीं दूंगा कि मेरे बेटे के लिए इसमें से जो है मकान खरीदा जाए। इसके लिए मैं भी इजाजत नहीं दूंगा कि मेरे बेटे के लिए इससे मकान खरीद। जब तक के जो पूरे सारे मुमलिकत इराक में सारे इराकियों का मकान नहीं बन जाता, तब तक मैं अपने बेटे को भी इजाजत नहीं दूंगा कि मेरे बेटे के लिए मकान इससे खरीदा जाए। ये सारों के लिए कहते हैं कि सबको मकान हो जाए तो फिर मैं अपने बेटे को भी लिखा। कहा कि अच्छा, फिर आवा ऐसा करें कि इसी में से कुछ पैसे निकाल लें, अपनी आपकी आबाकबा जो है बहुत पुरानी होगी, इससे नए आबाकबा खरीद लीजिए। सिस्तानी ने कहा कि नहीं, मैंने जो है अल्लाह से वादा किया कि जब मैं मर्जे बना और इस आबाकबा को खरीदा, तो मैंने अल्लाह से कहा कि जब तक अब ये आबाकबा मुझे नहीं छोड़ेगी, मैं भी आबाकबा को नहीं छोड़ूंगा। आपने सुना होगा मौला अमीरुल मोमिनीन सलावतुल्लाह अलैह का जुमला, एक दो हम मौला की कमीज जो फट गई, दर्जी के पास गए, दर्जी ने जो उसको सी दिया, कहा कि दर्जी गए इसको सी दो। दर्जी ने यहां पकड़ के सी, यहां से जो पकड़ के सी थोड़ी आगे से फट गई, फिर मौला ने कहा इसको भी सी दो, उसको पकड़ के सी तो थोड़ा और आगे से फट गई। अब सीधे जा रहे, फटती जा रही, यहां तक दर्जी परेशान हो गया मौला की कमीज सीते से। कहा कि या अमीरुल मोमिनीन, इस कमीज ने आपको जवाब दे दिया है, इसलिए आप इसको छोड़ दीजिए। मौला अमीर मोमिन जो है सज्दे में गिर गए, तो खुदा का शुक्र कि मैंने कमीज को नहीं छोड़ा, बल्कि कमीज ने मुझे छोड़ दिया है। वही जुमला आगा सिस्तानी का, जब तक ये अबाकबा मुझे नहीं छोड़ेगी, मैं जो है अबाकबा को नहीं छोड़ूंगा। एक दुरूद भेज दे मोहम्मद वाले। इसी तरह जो है एक दफा फिर जो है कहा क्या आप फिर इस पैसे से क्या करें, हम जो है अबाकबा भी नहीं। कहा कि जो है आप इसको गरीब फंड में जमा करा दीजिए, गरीबों को बेचारों को जरूरत है, उनको जमा करा दीजिए, जो है वो बेचारा गरीबों तक पहुंच जाएगा। लेकिन खुद अपने लिए कोई कबूल नहीं किया। इसी तरह जो है एक दफा किसी काम से नजफ अशरफ से किसी शहर में जाना पड़ा, तो उस वक्त जो है रात को किसी मोमिन के वहां पर ठहरे। किसी मोमिन ने कहा कि सिस्तानी आए, नाश्ते में उनको बहुत अच्छा इंतजाम किया जाए। चुनांचे इराक के अंदर एक खास नाश्ता हुआ करता, इसको कहते गेमर, गेमर यानी एक बड़ी मोटी मोटी भैंस की मलाई हुआ करती, उसको गेमर कहते हैं। जो लोग कुम या नजफ जा चुके हैं तो उनको पता होगा कि वो डब्बे में जो गेमर आता है, वो बड़ी भैंस की मलाई होती है, और बड़ी बहुत ही जो है
चुनांचे वो मोमेंट जो है कराया और साथ साथ जो है घेबर भी लेकर आ गया सुबह नाश्ते में। आसिस्तानी जो है उनके सामने सुफरे पर रखा, आसिस्तानी ने जो है वो घेमर को हाथ ही नहीं लगाया। तो उस बंदे मोमेंट ने कहा आपने जो है ये घेमर को हाथ ही नहीं लगाया, मैं तो आपके लिए खुसूसी तौर पर लाया था। तो अब आसिस्तानी के जवाब सुनिए। आसिस्तानी का कि घेमर मुझे बचपन से बहुत पसंद है, आप देखिए पसंद है मुझे बहुत पसंद है, मैं बहुत इसको दोस्त रखता हूं, लेकिन फिर भी जब से मैं मर्जे बनाऊ तो मेरे मर्जियत की सजा है कि ऐसी चीजें खाना ही छोड़ दी मैंने, ऐसी चीजें खाना ही छोड़ दिया। सिर्फ सादा जो है गजा पर, सादा कपड़े पर, सादा जगहों पर गुजारा करता हूं, मैं जो है अपने लिए कोई खर्च नहीं करता। ये जो है एडवर्टाइज नहीं, ये हकीकत जो है इस तरीके से, तब जाके मिल्लत जो है इतनी कुर्बानियां दिया करती और वो मरकजियत का सबब बना करती है। और खाली इसका नहीं बल्कि सारे महाराज भी करम। आ खुमैनी भी एक दफा जो है तरबूज खा रहे थे, लाल और बहुत मीठा तरबूज था। एक मरतबा उन्होंने तरबूज के ऊपर नमक छिड़क दिया बहुत ज्यादा। किसी ने कहा ये तो बहुत मीठा और बेहतरीन तरबूज था, आपने उस पर नमक छिड़क दिया। नमक वो चटपटा बनाने के लिए नहीं, वहां पर नमक से मतलब थोड़ा सा और मजा खराब करने के लिए। कहा आपने नमक छिड़क दिया इसका मजा ही खराब हो। कहा हाँ ये तरबूज मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, मैंने अपने नफ्स को मारने के लिए नमक डाल दिया ताकि मेरा नफ्स जो है इसके अंदर इतना गुम ना हो जाए कि फिर उसके नजर नफ्स को कंट्रोल ना कर सकूं, इसलिए नफ्स को मारने के लिए मैंने नमक को छोड़ा। देखिए, और इसी तरह जो है आखुमैनी एक दफा उन्होंने एक किसी अपने नौकर से पानी मंगवाया, पानी पिया, आधा गिलास पी करके जो है कहा रख दो। नौकर ने जो है वो आधा गिलास पानी बाग में ले जाकर फेंक दिया, जाया कर दिया। तो आखुमैनी ने देखा और नौकर को बुलाया कि पानी क्यों जाया किया, आधा गिलास पानी, आधे गिलास पानी की वैल्यू क्या है, कुछ नहीं। लेकिन उसके बाद उसको बुलाकर कहा इतने आधे गिलास को फेंक क्यों दिया। कहा कि वो आपने आधा पिया था, हमने आधा फेंक दिया। कहा कि नहीं इसको महफूज रखना, आप इसके ऊपर प्लेट ढक करके फ्रिज में महफूज रखते, बाद में मैं उसको इस्तेमाल कर लेता, आपने आधा गिलास पानी फेंका क्यों है, आधा गिलास बर्फ एक अल्लाह की नेमत उसको जाया क्यों कर दिया। यानी आधे गिलास की वैल्यू नहीं, वो रूह की पाकिजगी की वैल्यू है। वो देखना कि गहराई में छोटी छोटी चीज पर कितनी दिक्कत और बारीक बीनी से ये लोग देखा करते। और इसी तरह आ खामनेई एक दफा नकल कर रहे थे कि जब अभी इनकलाब आया नहीं था, यह ताजा ताजा इनकलाब आया था, मेरे जहन से उतर गया वो बात क्या थी। और आ खामनेई आ खुमैनी के साथ रहा करते थे, अक्सर जो है उनकी मीटिंग हुआ करती थी। एक दफा जो है आ खामनेई नकल कर रहे थे, मैंने पूछा कि वो मेहदी बाजरगान, शायद यही नाम था, अब मेहदी बाजरगान के बारे में आपकी क्या राय है, क्या कोई और नाम था, मेरे जहन से उतर गया अभी। तो आखमैनी का वो ठीक आदमी नहीं है, हालांकि दुश्मन है, लेकिन उसके बावजूद जो है देखे दूसरे दिन जब आगा खामनेई आए तो कहा कि मैं नहीं जनम, मुझे नहीं पता है आपने जो पूछा था वो छोड़े, वो मुझे नहीं पता कि वाकई वो किस आदमी है। यानी अपने दुश्मन के बारे में भी कोई जुमला जबान से कहने में कितनी एहतियात से काम कर रहे, दुश्मन के बारे में भी देखे कितनी एहतियात से काम कर रहे। तो हमने कहा पता नहीं वो जहनी क्या तसरफ था कि मैं असलम उनका नाम भी भूल गया कुछ दिनों के बाद, और फिर वो बात मेरे जहन से निकल गई। वो तसरफ जहनी आखमैनी का था जिसके नतीजे मेरे जहन से भी बात निकल गई वो किसके बारे में थी। लेकिन आप सोचिए कि दुश्मन के बारे में भी कोई बात इजहार करने में कितनी एहतियात से काम ले, पता है कि दुश्मन है उसके बारे में गलत राय देना चाहिए थी, लेकिन उसके बावजूद कहकर फिर रुक गए और कहा कि नहीं मुझे नहीं पता। आप जो है खुद ही सोच समझ के बात करें। तो ये महाराज इकराम का किरदार हुआ करता है, जिस नाएब इमाम की हैसियत हो हमें कितना शुक्र अदा करना चाहिए कि जो गैरों को इमाम भी ऐसे नहीं मिले जैसे हमें नाएब इमाम परवरदिगार आलम ने अदा किए, कितना हमें शुक्र अदा करने की जरूरत है। चुनांचे ये वो नाएब इमाम का सिस्टम है जो आइम्मे मासूमीन की नियाबत ने और इमाम जमाना सलावतुल्लाह अलैह की नियाबत ने पाए। इसलिए दुश्मन की सारी निगाह नायब इमाम पर, पता है कि अगर इनको नुकसान पहुंच गया पूरी शियत तबाह हो जाएगी और जो है शियत के तस्बीह के दाने की माने जो बिखर करके रह जाएंगे, इनकी ताकत ही खत्म होकर रहेगी।
इसलिए सारी दुनिया के हमले जो है सारे मर्जियत पर हो रहे हैं, मर्जियत और आजादारी इन दोनों पर सबसे ज्यादा हमले हो रहे हैं। इसलिए हर शिया की जिम्मेदारी है आजादारी का भी दफा करे और साथ साथ मर्जियत का भी दफा करे। ये सब मोमिनीन की आग की अहम तरीन जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को निभाया तो गोया कि आपने इमाम का सही मानों में जश्न मनाया है। परवरदिगार आलम हम सबको ये तौफीक अता फरमाए कि हम आजादारी और मर्जियत के दिफा के लिए जो हमसे ताकत बनती है दोनों की हिफाजत के लिए अपनी पूरी कोशिश को सर्फ करेंगे। परवरदिगारा हमारे गुनाह कबीरा और सगीरा को माफ फरमा, हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा, नस्लन बाद नस्लन ऐसी औलाद अता फरमा जो रोज कयामत तक इमाम जमाना अलैहिस्सलाम के सच्चे सिपाही करार पाए। परवरदिगारा हौजात इल्मिया की हिफाजत फरमा, मराज इज़ाम की हिफाजत फरमा, इनकलाब इस्लामी ईरान इराक लबनान बहरीन की हिफाजत फरमा, आगा सिस्तानी आगा खामनई आगा सैयद हसन नसरुल्लाह की हिफाजत फरमा, हम सबको भी इमाम जमाना अलैहिस्सलाम का सच्चा सिपाही करार दे दे, उनके आवाज अंसार में शामिल करके जाम शहादत नसीब फरमा। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लमू तस्लीमा।